क्या हुआ श्रिया? काटी। ये दवा पी लो। ये तो भी है। मम्मी मेडिकल दवा बना दो ना। ओके। कि बच्चे भी नहीं लेते कफ सिरप, तो आइए क्यों ना हम होममेड एक अच्छी सिरप बनाएं जो आपके बच्चे शौक से लें और उनको तुरंत फ़ायदा मिले। तो जानिए कैसे बनाते हैं होममेड कफ सिरप। 4 चीज़ें हैं जो मैंने ली है। यहाँ मैंने शुद्ध हनी लिया है और यहाँ मैंने पिंक रॉक सॉल्ट लिया है और ये है ब्लैक चिली और ये है जिंजर। तो देखते हैं हम इसको कैसे बनाते हैं। हम अदरक को ऐसे करके कद्दूकस कर लेंगे। हमें सारी अदरक को अच्छे से कद्दूकस करना है। देखिए मैंने यहाँ सारी अदरक को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। के बाउल में हम इसका सारा हम जो शहद है, हाँ बता रही हूँ, वो सारा का सारा जूस है उसको हमें निकालना है। जूस को हमको निकालना है दबा दबा के इस तरीके से। मम्मा दे दो। अभी रुक जाओ। इस तरीके से हम इसका सारा शहद निकाल लेंगे। दे दो। रुक जाओ। अब 1 चम्मच इसमें हम शहद ऐड करेंगे। इससे क्या है, थोड़ी मिठास बनी रहेगी और बच्चों को ये टेस्टी कैंडी की तरह लगेगा। और इसमें थोड़ा सा हम सॉल्ट डालेंगे। श्रिया आपको ये पसंद है ना? हाँ। मैं आपके लिए खांसी की दवाई बना रही हूँ और इसमें हम थोड़ी सी ब्लैक पेपर डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसको थोड़ा सा गरम करना है। ये जब थोड़ी गर्म होने लगे तो इसको बंद कर देना है।